ये जो कैमरे की मूवमेंट के साथ आपको आवाज़ आई है इसे कहते हैं साउंड इफेक्ट। और आज मैं आपके लिए साउंड इफेक्ट बिल्कुल ईजी कर देने वाला। आप किसी भी वेबसाइट पे जाओ, आपको लाखों साउंड इफेक्ट्स फ्री में मिल जाएंगे, बट अपनी वीडियो के लिए राइट साउंड इफेक्ट चूज करना इट्स वेरी डिफिकल्ट। ये कुछ साउंड इफेक्ट्स है जिन्हें मैं अपनी हर वीडियो में ऑलमोस्ट यूज करता हूँ। जरा यार ना, ये जो जूम के साथ तुमने आवाज सुनी इसे कहते हैं वुश। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू शोकेस योर ऑब्जेक्ट मूवमेंट्स। जरा पीछे जाना। अब हम बात करने वाले हैं राइजर के बारे में। राइजर मतलब ये हमने इंटेंसिटी इंक्रीज की और ड्रॉ। अगर आपको किसी चीज़ को इंटेंसिफाई करना है, किसी चीज़ की एनर्जी शो करनी है, तो वहाँ पे राइजर का यूज़ करते हैं। जब भी वीडियो हम किसी का फोकस अपने ऊपर लाना चाहते हैं तो हम यूज़ करते हैं हिट्स। हिट्स मीन्स रुको। ये जो एक्सप्लोजन की आवाज़ आपने सुनी इट्स कॉल्ड हिट्स। ये कुछ वेबसाइट से जहाँ से आप फ्री में साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको मेरा साउंड इफेक्ट्स का पैक चाहिए तो आप इस QR कोड को स्कैन करके मेरे टेलीग्राम चैनल से निकाल सकते हो, या कमेंट कर दो SFX, तो ये सब आपको आपके DM में मिल जाएगा।